Good morning and a warm welcome to the CBSE Skills Build Orientation Session. We welcome all the students and teachers from Uma Memorial Public School, Varanasi, Uttar Pradesh. My name is Swati Hari and I have my co-trainer Aseem Das with us today. Aseem. Hi everyone, welcome to this session. Hope it's a good one. And please make it keep it interactive. हमें अच्छा लगेगा आप लोगों से बात करने में. थैंक यू. Thank you, Aseem. Moving further into the session, we will go ahead and see a few details right now into the session. Now, as we all are aware that the information technology world is such a vast universe and it's a bustling universe where each one of us is eager to learn something new from the particular universe, that is the latest technologies and so on. So we are for that helping our participants and introducing them to a magical platform called the IBM SkillsBuild platform. This platform offers you 13,000 free courses through which you can embark on your educational adventure to learn on various topics like artificial intelligence, sustainability, or even on the non-technical topics. Now, this is how the IBM SkillsBuild platform's login page looks like. We'll give you a walkthrough to this page in some time and show you how you can take up various courses on this platform. Certain topics that we recommend under the technical segment are artificial intelligence, cybersecurity, or data science. And under the non-technical segment, we refer to topics like design thinking, problem solving with critical and creative thinking, and professional skills. Now, these topics that we have spoken about are just certain topics that we refer to. However, participants, you all are free to go ahead and explore this entire platform. And whichever topic you all are interested to learn about, you can enhance your skills on those particular topics. Moving further into the session, we'll take a look at a video out here, which talks to us a little bit about artificial intelligence. And Aseem, if you can just let me know if the audio is attached in the video, that'll be really great. I am a visionary. Illuminating galaxies to witness the birth of stars. And sharpening our understanding of extreme weather events. I am a helper, guiding the blind through a crowded world. I was thinking about running to the store. And giving voice to those who cannot speak. Do not make me laugh. Mom. I am a transformer, harnessing gravity to store renewable power. And paving the way towards unlimited clean energy for us all. I am a trainer, teaching robots to assist, to watch out for danger, and help save lives. I am a healer, providing a new generation of cures. I am a navigator, generating virtual scenarios to let us safely explore the real world and understand every decision. AI, brought to life by NVIDIA, deep learning, and brilliant minds everywhere. So that was a little bit about artificial intelligence.
एंड स्टूडेंट्स, बिफोर वी मूव अहेड, सर आपसे एक क्विक क्वेश्चन था. कैन वी हैव अ कॉन्वर्सेशन ओनली इन इंग्लिश और कैन वी यूज अ मिक्स मेथड ऑफ इंग्लिश एंड हिंदी? इफ यू कैन जस्ट लेट अस नो एज टू हाउ द स्टूडेंट्स वुड फाइंड इट कंफर्टेबल, दैट विल बी ग्रेट. मैम, इफ हिंदी वी आर मच बेटर फॉर आवर स्टूडेंट गाइड फॉर एट. श्योर सर, कोई दिक्कत नहीं है. सो आगे, थैंक यू सर. सो आगे बढ़ते हुए हम हमारे पार्टिसिपेंट से क्विकली एक सवाल पूछना चाहेंगे कि उनकी आइडिया या उनके हिसाब से एआई क्या है. तो एक और चीज़ हम बताना चाहेंगे कि ये पूरा सेशन जो है ये होगा एक आइडिया शेयरिंग सेशन. यहाँ पे कोई सही या गलत जवाब नहीं होगा. सो आप प्लीज़ फ्री फील कीजिए. आपको जो भी आपके हिसाब से जो भी थॉट है आपके मन में अबाउट आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, आप वो डेफिनेटली शेयर कीजिएगा. आप अनम्यूट करके शेयर कर सकते हैं या आप इवन चैट में मेंशन कर सकते हैं. श्योर मैम. मॉर्निंग मैम. गुड मॉर्निंग. एआई एक ऐसा मैकेनिज्म है जिससे हम अपनी प्रॉब्लम सॉल्व कर सकते हैं. और मैं आपके सामने मैम विजुअल्स बाय पूरा पिक्चर पूरा पिक्चर. गुड मॉर्निंग गुड मॉर्निंग. मैम. एआई एक ऐसा तरीका है जिससे अपने लर्निंग को इम्प्रूव कर सकते हैं और प्रॉब्लम्स को सॉल्व कर सकते हैं. ओके, ग्रेट, थैंक यू सो मच. आगे बढ़ते हैं हम सेशन में. और आगे बढ़ते हुए हम अब ये देखेंगे कि हमारे आसपास लेटेस्ट टेक्नोलॉजीज क्या अवेलेबल हैं. सो जब हम लेटेस्ट टेक्नोलॉजीज की बात करते हैं तो ये एक ड्राइविंग फोर्स होता है या लेटेस्ट टेक्नोलॉजीज एक जरिया होता है कोई भी जो प्रोग्रेस होता है या जो भी इनोवेशन होता है हमारे लाइफ में. छोटी सी छोटी जो बदलाव हमें दिखती है वो भी ये लेटेस्ट टेक्नोलॉजीज की वजह से ही होती है. और अगर हम लेटेस्ट टेक्नोलॉजीज की बात करें तो इसकी जो जर्नी है एक फैंटास्टिकल जर्नी है क्योंकि ये हमें देता है एक्सेस टू वेरियस इंफॉर्मेशन जो हमारे लिए जरूरी होता है समझना और इसके फायदे क्या है समझना. जहाँ पे हम एआई का इस्तेमाल कर सकते हैं इन साइबर सिक्योरिटी या इवन इन सस्टेनेबिलिटी. आगे बढ़ते हुए सेशन में हम ये देखते हैं कि कौन से ऐसे इमर्जिंग टेक्नोलॉजीज हैं जो हमारे आसपास आज अवेलेबल हैं. उसके पहले ये जो आपको इमेज नजर आ रहा है स्क्रीन पे, ये इमेज देखने के बाद आपके मन में क्या एक आइडिया आता है, क्या थॉट आता है? अगर आप शेयर करना चाहें हमारे साथ तो दैट विल बी रियली ग्रेट. जस्ट अ मोमेंट देयर प्लीज. सॉरी अबाउट दैट. हाँ जी, कोई भी स्टूडेंट्स आगे आके बता सकते हैं. जैसे पहले कुछ बच्चों ने एआई के बारे में इंफॉर्मेशन शेयर की थी हमारे साथ. मैम, गुड मॉर्निंग. ये एक स्पेस एक्सप्लोरेशन है. ओके. इसमें हम लोग स्पेस एक्सप्लोर को देखते हैं. ऑलराइट, थैंक यू. क्या एक और स्टूडेंट आगे, और क्या एक और स्टूडेंट आगे आके रिस्पॉन्ड कर सकते हैं, फिर हम आगे बढ़ेंगे. स्पेस में हम कैसे जा सकते हैं और टेक्नोलॉजी कैसे यूज कर सकते हैं ये. ओके, ऑलराइट.
थैंक यू सो मच। मूविंग फर्दर हम ये देखते हैं कि ये लेटेस्ट टेक्नोलॉजीज के कौन से टॉपिक्स हैं जो अभी करंटली इन डिमांड है हमारे आसपास। तो पहला जो टॉपिक है वो है क्वांटम कंप्यूटिंग। अब ये बेसिकली होता है जहाँ पे नॉर्मल कंप्यूटर्स जो हैं, जो हमारे ओल्ड मॉडल कंप्यूटर्स हैं, उनको ये क्वांटम कंप्यूटिंग ये पावर देता है कॉम्प्लेक्स प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने के लिए, वो भी एक तेजी के रफ्तार से। अगर हम क्वांटम कंप्यूटिंग के एग्जांपल्स देखें तो ड्रग डिस्कवरी में क्वांटम कंप्यूटिंग हेल्प करता है, इवन क्लाइमेट मॉडलिंग में, क्लाइमेट प्रिडिक्शन में भी क्वांटम कंप्यूटिंग हेल्प करता है। नेक्स्ट पॉइंट जो है बायोटेक्नोलॉजी इन एग्रीकल्चर। नाउ यहाँ पे साइंटिफिक टूल्स अप्लाई होते हैं इन ऑर्डर टू इम्प्रूव द लाइफ लाइफ ऑफ यू नो क्रॉप्स या लाइफ स्टॉक जो है उनकी लाइफ इम्प्रूव करने के लिए। जैसे हम सब यू नो पढ़ते हैं, सुनते हैं, थ्रू आउट द वर्ल्ड काफी सारे ऐसे फार्मर्स हैं जो आजकल एआई की हेल्प ले रहे हैं उनकी जो फसल है उसकी क्वालिटी इंक्रीज करने के लिए, उसकी आउटपुट इंक्रीज करने के लिए। स्पेस टूरिज्म की अगर हम बात करें तो ये एक छोटा सेक्शन है टूरिज्म इंडस्ट्री में, और ये फिलहाल के लिए एक रिक्रिएशनल काइंड ऑफ कॉन्सेप्ट है, एक ऐसा नया कॉन्सेप्ट है जहाँ पे जो लोग प्रोफेशनल एस्ट्रोनॉट्स नहीं हैं उनको भी स्पेस ट्रैवल करने का एक अपॉर्चुनिटी मिल सकता है। सिंथेटिक मीडिया की अगर हम बात करें तो सिंथेटिक मीडिया में हम एआई के इस्तेमाल से नॉट ओनली हम बट एंटरटेनमेंट इंडस्ट्री और जो भी लोग यू नो वीडियोस, ऑडियोस, टेक्स्ट, मीम्स क्रिएट करते हैं उनके रेगुलर बेसिस में उनके काम के लिए, उनको ये बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होगा बिकॉज एआई की हेल्प से वो आइदर कंप्लीटली या पार्शली अपना कंटेंट डेवलप कर सकते हैं। और जहाँ तक एआई इन साइबर सिक्योरिटी की हम बात करें तो साइबर सिक्योरिटी में आज एआई का कोलैबोरेशन बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो गया है बिकॉज जितने स्कैम्स हो रहे हैं, स्पेशली साइबर स्कैम्स हो रहे हैं, छोटी सी छोटी अगर बात लें तो कोई भी लिंक आ जाता है, हम क्लिक कर देते हैं तो प्रॉबेबली हमारा डेटा चोरी हो जाता है, या अगर अननोन लिंक पे क्लिक कर दें तो कभी कभी बैंक से पैसे गायब हो जाते हैं। नए नए तरीके के स्कैम्स आ रहे हैं बिकॉज ये टेक्नोलॉजी वैसे डेवलप हो रही है। तो इन स्कैमर्स से बचने के लिए एआई और साइबर सिक्योरिटी का कोलैबोरेशन बहुत ज्यादा जरूरी होता जा रहा है। और जहां पे हम एडवांस्ड रोबोटिक्स की बात करें तो इसमें ये एआई की हेल्प से, ये एडवांस रोबोटिक्स जो हैं लेटेस्ट टेक्नोलॉजीज एंड एआई की हेल्प से मशीन्स को बहुत ज़्यादा इंटेलिजेंट बनाते हैं जहाँ वो कॉम्प्लेक्स प्रॉब्लम्स को भी हैंडल कर सकें। सो ये थे कुछ पॉइंट्स इन इमर्जिंग टेक्नोलॉजी एज ऑफ टुडे। आगे बढ़ते हुए हम ये देखेंगे कि एआई सस्टेनेबिलिटी के साथ कैसे बेनिफिट हो सकता है, या सस्टेनेबिलिटी में एआई ऐड करने से क्या हमें फ़ायदे हो सकते हैं। तो ये दो प्रोफेसर्स हैं जो हमें उसके बारे में जानकारी देंगे। लेट्स टेक अ लुक एट इट। One of the biggest issues confronting the world today is the impact that we human beings are having on the planet. Human beings are flying the planet, but they're flying blind. And flying blind is very dangerous. There's a poem by Philip Larkin where he mourns the current state of the world. And then he says, but at least somewhere there'll be a clean ocean untouched by humanity that will always exist. We are poisoning the last wild environment that we had. We receive a lot of our food from the ocean. It's the basis of the environmental system. We need a solution to creating or recreating the clean oceans that we had. Now, there's some really interesting experiments that you might run. You could put algae back in the ocean. There are a bunch of things that we could do. No one wants to run these large geoengineering experiments on a real global scale. What you want is to run them in simulations. And AIs might do that in a way that you could at least begin to experiment with and gain large public support for. The main सॉरी, जैसे ये दोनों प्रोफेसर्स बता रहे थे कि कैसे हम एआई की हेल्प से सस्टेनेबिलिटी में भी चेंज ला सकते हैं, क्योंकि अभी फिलहाल हर किसी का फोकस सस्टेनेबिलिटी चैलेंज की तरफ है बिकॉज एआई की मदद से क्लाइमेट प्रिडिक्शन हो सकता है, फार्मर्स प्रिसिशन फार्मिंग कर सकते हैं जहाँ पे वो ऑल्सो एआई की हेल्प से जो
उनका जो क्रॉप होता है काफी टाइम्स वेस्ट हो जाता है, उसको भी रिड्यूस कर सकते हैं. रिन्यूएबल एनर्जी में भी एआई की हेल्प ली जा सकती है. सो यहाँ पे सस्टेनेबिलिटी में भी एआई बहुत बेनिफिट करता है. और आगे बढ़ते हुए हम देखते हैं एआई इन एवरीडे लाइफ, तो हमारे जिंदगी में आज के डेट में भी एआई कहाँ कहाँ अवेलेबल है, ये हम हमारे पार्टिसिपेंट से सुनना चाहेंगे. आपके हिसाब से एआई कहाँ कहाँ अवेलेबल है? बिल्कुल गुड मॉर्निंग. जाता है ये अलेक्सा. ओके ऑलराइट थैंक यू. एक और स्टूडेंट अगर जवाब दे सके आगे बढ़ने के पहले. कोई और है छोर? करते आंसर कंफर्म फॉर कंप्लीटिंग आवर असाइनमेंट्स. ओके ऑलराइट ग्रेट थैंक यू. आगे बढ़ते हैं और ये एक अरे आगे बढ़ते हुए ये वीडियो देखते हैं जो एआई के माध्यम से मैकडॉनल्ड्स ने उनके प्रोडक्ट्स के एडवर्टाइजमेंट के लिए क्रिएट किया है. Coming. Where's my hamburger? तो जैसे हमने देखा कि मैकडॉनल्ड्स ये प्रमोट करना चाहते हैं उनके प्रोडक्ट्स, सॉरी थ्रू दिस एडवर्टाइजमेंट, कि उनके प्रोडक्ट्स इतने स्वादिष्ट हैं कि इवन कंप्यूटर्स उसको ट्राई करने के लिए पीछे नहीं हटते. और अगर हम एआई इन डे टू डे लाइफ की बात करें तो ट्रांसपोर्टेशन इंडस्ट्री में, हेल्थ केयर इंडस्ट्री में, फाइनेंशियल इंडस्ट्री में, इवन इलेक्ट्रॉनिक गैजेट्स में आजकल हमें हर जगह एआई देखने को मिल रहा है. आगे बढ़ते हुए हम ये दो वीडियो देखेंगे. सो ये पहला वाला वीडियो जो है, ये दुबई में एक म्यूजियम है जहाँ पे एक एआई मशीन रखी है, जिसके नीचे आप अगर कोई भी इमेज रखते हैं, जैसे ये मैम ने एक फॉक्स की इमेज रखी, ये मशीन एआई के दो हेल्प के साथ आपकी इमेज को एक एनिमेटेड सीरीज में कन्वर्ट करता है. सो जैसे उन्होंने फॉक्स की इमेज रखी मशीन के नीचे, इस मशीन ने, एआई मशीन ने उनके सामने एक एनिमेटेड वर्जन ऑफ अ फॉरेस्ट प्रेजेंट किया है. एज ए ह्यूमन हमारी क्रिएटिविटी ऑलरेडी ऑन अ रेगुलर बेसिस यू नो चेंज होते रहती है, नए नए आइडियाज आते रहते हैं. पर अगर हम हमारी आइडियाज के साथ, ह्यूमन आइडियाज के साथ एआई को इन्वॉल्व करें तो उसमें बहुत ज्यादा बेनिफिट होगा, बिकॉज हमारी क्रिएटिविटी और बेटर खुल सकती है, क्रिएट और एनहेंस हो सकती है. ये सेकेंड वीडियो जो है, ये है सेल्फ ड्राइविंग ट्रक्स के बारे में. सो ये एक यूनाइटेड स्टेट्स की फर्म है बाय द नेम ऑफ ISEE AI, जिन्होंने ये ऑटोनोमस ट्रक, ड्राइवरलेस ट्रक क्रिएट किया है. और इसके द्वारा हमारे जो ट्रांसपोर्टर्स हैं, जो डेली बेसिस पे हमारे लिए एक सिटी से या एक प्लेस से दूसरे प्लेस में गुड्स कम्यूट करने के लिए हेल्प करते हैं, उन पे थोड़ा प्रेशर कम पड़ जाएगा. और प्रॉबली सेल्फ ड्राइविंग ट्रक्स की वजह से रोड्स पे जो एक्सीडेंट्स की रिस्क है वो भी रिड्यूस हो सकती है. लेट्स गो फर्दर इन टू द सेशन. और अब हम देखेंगे टीचेबल मशीन के बारे में. सो ये वीडियो देखते हैं और देखते हैं शॉन क्या कहना चाहते हैं हमें. Hello, I'm Sean, back to answer another what is question. This time, we're going to be answering the question, what is artificial intelligence? Possibly the question of our time. Now, at its simplest, AI is the name we give to computer programs which are simulating human intelligence. You see, computers are really good at following the instructions we give them, sometimes to a fault. For some problems, like understanding human speech or recognizing objects in images or videos, is a tough ask for a computer programmer to put together. You see, there are so many data points and variations to consider when we try to do something like finding all the cats in a photo.
and it would take forever for a coder to define all the possibilities and variables to achieve the desired outcome. And even if someone did spend all that time putting something together, it probably wouldn't be very good. Now, this is where AI can come in. Instead of writing software that tells the computer what to do, we can write computer programs that can learn to give an expected output for a given input. So, for example, if I have a big data set of images made up of cats and not cats, I can show the images to the AI saying, this is a cat and this is not a cat. If I have the right kind of AI and the right kind of data set, after we've shown enough of these images to the AI, it should be able to tell the two apart when it's shown something it hasn't really seen before. But I hear you ask, Sean, how do I know if I have the right kind of AI? Well, that's a question for another video. तो यहाँ पे जैसे हमने देखा शॉन हमें बता रहे थे टीचेबल मशीन के बारे में जो एक वेब बेस्ड एप्लीकेशन है जो हमें मॉडल्स क्रिएट करने में मदद करती है और ये तीन मेन रीजंस पे फोकस करती है जो है इमेज साउंड और पोज रिकग्निशन पे. टीचेबल मशीन बहुत ही फ्लेक्सिबल है जिसके थ्रू हम काफ़ी सारे यू नो मॉडल्स बहुत आसानी से क्रिएट कर सकते हैं और ये क्लासिफाई करती है डिफरेंशिएट करती है इमेजेस और पोजेस में थ्रू आइदर इमेजेस जो हमारे डिवाइस में ऑलरेडी सेव्ड हैं या थ्रू अ लाइव वेबकैम एज वेल. आपके रेफरेंस के लिए चैट में हमने टीचेबल मशीन की लिंक ऐड कर दी है, उसका आप प्लीज़ नोट कर लीजिए और ये सेशन के बाद जब भी आपको वक्त मिले आप टीचेबल मशीन पर जाके अब खुद यू नो उसको एक्सपेरिमेंट कर सकते हैं. काफ़ी इंटरेस्टिंग सा है ये टीचेबल मशीन का वेबसाइट, एक बार तो ज़रूर ट्राई कीजिए और उसमें और जानकारी ले सकते हैं उसके थ्रू. आगे बढ़ते हैं और अब हम बात करते हैं डीप फेक की. सो हम जानना चाहेंगे हमारे पार्टिसिपेंट से कि उनके हिसाब से डीप फेक क्या है. जो भी आपके माइंड में होगा डीप फेक के बारे में आप आगे आके हमें हमारे साथ शेयर कर सकते हैं. गुड मॉर्निंग. किसी की फोटो लगाकर कोई गंदी सी वीडियो वीडियो बना. ओके एब्सोल्युटली राइट, एब्सोल्युटली करेक्ट. कोई और है जो कुछ शेयर करना चाहेगा उनके हिसाब से जो डीप फेक की इंफॉर्मेशन है? आई एम सॉरी, कोई कुछ कह रहा है सुनाई नहीं दिया. नो मैम. ओके ग्रेट, थैंक यू सो मच. सो अब हम डेफिनेशन देखते हैं डीप फेक का क्या है एग्जैक्टली. सो जैसे हमारे फ्रेंड ने कहा कि किसी की भी इमेज या वीडियो बनाना, सो बेसिकली डीप फेक में होता ये है कि एआई के माध्यम से इमेजेस रिकॉर्डिंग्स या यू नो मीम्स या इवन वॉइस रिकॉर्डिंग्स या वॉइस ऑडियोज जो होते हैं वो भी क्रिएट किए जाते हैं जो एक्चुअल में सही नहीं होते या सच नहीं होते. ये ऑल्टर्ड होते हैं, मैनिपुलेटेड होते हैं, किसी की भी किसी इंसान की गलत इंफॉर्मेशन स्प्रेड करते हैं और ऐसी चीजें दिखाई जाती है जो उन्होंने प्रॉबेबली की भी नहीं है. इसको हम रेफर कर सकते हैं फेक न्यूज कह के. और हमने देखा होगा कि काफी सारे हमारे जो सेलिब्रिटीज हैं, इन्फ्लुएंसर्स हैं या इवन फेमस लोग हैं उनके बारे में बहुत सारी ये अफवाहें ऐसी फैलाई जाती हैं डीप फेक के हेल्प के थ्रू, डीप फेक के माध्यम के थ्रू उनके कोई इमेजेस या वीडियोज या वॉइस रिकॉर्डिंग्स काफी सारी चीजें बनाई जाती हैं. ये बेसिकली कैसे क्रिएट किया जाता है, तो एक एआई प्रोग्राम को सिखाया जाता है ये वीडियोस या वॉइसेस क्रिएट करने के लिए जहाँ पे उनको बहुत ज़्यादा लार्ज अमाउंट ऑफ डेटा दिया जाता है जिसके थ्रू ये जनरेट किया जाता है. आगे बढ़ते हैं और हम आपको एक इमेज दिखाएंगे और हम जानना चाहेंगे हमारे पार्टिसिपेंट से कि उनके हिसाब से इसमें से फेक इमेज कौन सी है. बताओ
ओके सो मिक्स रिस्पॉन्सेस हैं, कुछ बच्चे ए कह रहे हैं, कुछ बच्चे बी कह रहे हैं, तो इसका सही जवाब है ए। अगर आप देखोगे कि ए की जो इमेज है वो एकदम परफेक्ट है, जब हम इवन घर पे एक सैंडविच बनाते हैं, अगर आप ब्रेड टोस्ट करते हो तो वो ऐसे ही जैसे आप पैकेट से निकालते हो वैसे ही तो नहीं रहता है। सो ये ए वाली जो इमेज है वेरियस टेक्नोलॉजीज यूज करके क्रिएट की गई है, और काफी सारे कंपनीज इसका इस्तेमाल करते हैं, लेटेस्ट टेक्नोलॉजीज का इस्तेमाल करते हैं एज कंज्यूमर्स के सामने उनको उनकी जो प्रोडक्ट है या सर्विस है वो बहुत ही वंडरफुल में या ब्यूटिफुल वे में प्रेजेंट करनी है, ताकि लोग अट्रैक्ट हो और उनके प्रोडक्ट और सर्विसेज के तरफ आकर्षित होकर उन्हें एटलीस्ट वंस इन देयर लाइफ टाइम ट्राई करें। सो दैट्स बेसिकली वॉट ये लेटेस्ट टेक्नोलॉजीज के थ्रू और डीप फेक या AI के थ्रू डीप फेक क्रिएट किया जाता है। आगे बढ़ते हैं और हम ये एक वेबसाइट के बारे में इंफॉर्मेशन जानेंगे जो है बिट डिफेंडर स्कैमियो। ये एक पर्सनल स्कैम डिटेक्शन चैटबॉट है जो बिट डिफेंडर के अवार्ड विनिंग थ्रेड डिटेक्शन टेक्निक के थ्रू बना है। इसमें आप ईमेल्स, टेक्स्ट मैसेजेस, इमेजेस, इंडिविजुअल लिंक्स या इवन QR कोड को आप देख सकते हैं, चेक कर सकते हैं कि क्या वो जेन्युइन है या कोई पोटेंशियल फ्रॉड है, और आप इनके साथ कनेक्ट कर सकते हो व्हाट्सएप के थ्रू, फेसबुक मैसेंजर के थ्रू। आप इनके बारे में और जानकारी जानना चाहते हो और इन्फॉर्मेशन जानना चाहते हो तो आप इनके बारे में कोई भी ब्राउजर पे चले जाइए, जो भी ब्राउजर आप यूज करते हो, माइक्रोसॉफ्ट या क्रोम, उसमें जाके बिट डिफेंडर स्कैमियो टाइप कीजिए, आपको बहुत सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी इनके बारे में, बिकॉज ये 24/7 फ्री चैटबॉट के थ्रू पब्लिक को हेल्प दे रहे हैं कि ताकि पब्लिक अपने आप को कोई भी किस्म के साइबर क्राइम से बचा सकते हैं। और इसमें सिर्फ एक ही है, अगर आप इसको एक बार जिंदगी में ट्राई करना चाहते हैं तो आप ये कर सकते हैं, पर 21 ईयर्स ऑफ एज के अबाव जो लोग हैं वही इसको ट्राई कर सकते हैं। अगर एज स्टूडेंट्स आपको ये देखना है कि ये कैसे वर्क होता है तो आप ये डेफिनेटली कर सकते हैं, पर पेरेंट्स, गार्डियंस या टीचर्स के गाइडेंस में ही कर सकते हैं, उनके गाइडेंस के अलावा प्लीज इसको ट्राई ना कीजिए। अब आगे बढ़ते हैं और देखते हैं हम IBM स्किल्स बिल के प्लेटफॉर्म में कैसे लॉग इन करें और हम कोर्सेज कैसे लें इस प्लेटफॉर्म पे। इस प्लेटफॉर्म का लिंक मैं आपके साथ चैट में शेयर करती हूँ, आप उसका भी एक नोट कर लीजिएगा। और ये प्लेटफॉर्म की लिंक आप जैसे ही नोट करेंगे उसके बाद आपने करना क्या है, आपने आपके जो टीचर कोऑर्डिनेटर हैं उनसे कनेक्ट करना है और अपना रजिस्टर्ड ईमेल आईडी कंफर्म करना है, बिकॉज आपके स्कूल ने काफ़ी सारा टाइम इन्वेस्ट करके आप सबके ईमेल आईडीज हमारे साथ शेयर किए हैं, जिन्हें हमने IBM स्किल्स बिल के बैकएंड में ऑलरेडी अपडेट कर दिया है। सो जब आप अपना ईमेल आईडी कंफर्म करेंगे और IBM स्किल्स बिल पे आप लॉग इन करना चाहेंगे अपने स्किल्स को एनहांस करने के लिए, और इस पेज पे आते हैं आप, यहां पे आने के बाद अगर आप राइट हैंड कॉर्नर में देखेंगे ये ब्लू साइन अप बटन नजर आएगा आपको, उसी के पास ये लॉग इन करके बटन होगा। सो एज हम ऑलरेडी रजिस्टर्ड हैं इस प्लेटफॉर्म पे, हम सिंपली लॉग इन पे क्लिक करेंगे एंड स्टूडेंट्स फ्रॉम ग्रेड 6 to ग्रेड 12, हर कोई हाई स्कूल स्टूडेंट का पाथ यूज करेगा और फिर लॉग इन पे क्लिक करेंगे हम। और लॉग इन जर्नी कंटिन्यू करने के लिए आपको कुछ सवाल पूछे जाएंगे कि आप कौन सा ईमेल आईडी यूज करके लॉग इन करना चाहते हैं। तो अगर आपका ईमेल आईडी नॉन गूगल प्लेटफॉर्म पे है, जैसे माइक्रोसॉफ्ट प्लेटफॉर्म पे है, तो आप लॉग इन विथ ईमेल पे क्लिक कीजिएगा। यहाँ पे आप जैसे ही क्लिक करते हैं इसके बाद आपको ये पेज आ जाएगी, यहाँ पे आपको ये ब्लू साइन बटन मिलेगा, इस पे क्लिक कीजिएगा। इस पे क्लिक करने के बाद जैसे आप देख पा रहे हैं काफी सारी इंफॉर्मेशन आपसे मांगी जा रही है, जैसे आपका फर्स्ट एंड लास्ट नेम, आपका रजिस्टर्ड ईमेल आईडी, पासवर्ड क्रिएट करना है, उसको कंफर्म करना है और फिर सबमिट पे क्लिक कर देना है। जैसे आप यहाँ पे सबमिट पे क्लिक करेंगे आपके रजिस्टर्ड ईमेल आईडी पे एक वन टाइम पासवर्ड या OTP भेजा जाएगा, जिसको आपने एंटर करके फिर से लॉग इन करना है। और लॉग इन कंप्लीट करने के बाद इस पेज के टर्म्स एंड कंडीशंस को अग्री करके आप आ जाएंगे प्रोफाइल सेक्शन में। ये हुआ अगर आप विदाउट अ जीमेल आईडी लॉग इन करने की कोशिश करें, विदाउट अ गूगल आईडी। अगर आपका ईमेल आईडी गूगल से एसोसिएटेड है तो हम लॉग इन विद गूगल पे क्लिक करते हैं और फिर हम आके हमारा रजिस्टर्ड ईमेल आईडी मेंशन करेंगे, फिर उसके बाद पासवर्ड क्रिएट करना है,
आईबीएम स्किल्स बिल प्लेटफॉर्म के टर्म्स एंड कंडीशंस को अग्री करना है और फिर आपको लाया जाएगा प्रोफाइल सेक्शन में। यहाँ पे पहली चीज आप देखोगे कि आपका नाम मेंशन है। अगर आपके नाम के स्पेलिंग में कोई गलती है तो इस पेन आइकन पे क्लिक कीजिए, आपका स्पेलिंग जैसा होना चाहिए आपके नाम का उसको करेक्ट कीजिए। अगर आप चाहते हैं कि आप फोटोग्राफ अपलोड करें, कंपल्सरी नहीं है फोटो अपलोड करना, पर अगर आप चाहते हैं तो आप अपलोड कर सकते हैं, नहीं तो अपने नाम के स्पेलिंग में जो भी रिक्वायर्ड करेक्शंस है वो कीजिए और इस पे सेव पे क्लिक कर दीजिए। अब ये नेम करेक्ट करने के लिए हम इसके लिए कहते हैं आपको, क्योंकि जैसे आप कोर्सेज कंप्लीट करते हो आपके सर्टिफिकेट्स आएंगे, आपका नाम यहाँ पे जैसे रिफ्लेक्ट हो रहा है उसी हिसाब से आपके सर्टिफिकेट पे आपका नाम आ जाएगा। ओके ये 13,000 कोर्सेज जिसके बारे में हम पहले बात कर रहे थे, ये दो सेगमेंट्स में डिवाइडेड है, टेक्निकल स्किल्स एंड वर्कप्लेस स्किल्स। तो आप जिस भी टॉपिक पे अपना लर्निंग एनहांस करना चाहते हैं, अगर आप यू नो इमर्जिंग टेक इंट्रो के बारे में सीखना चाहते हैं तो आप उसको चेक कीजिए, ऊपर आइए यहाँ पे आईबीएम स्किल्स बिल पे क्लिक कीजिए, आपको डैशबोर्ड पे लाया जाएगा। आप आगे बढ़ के अपनी जो लर्निंग जर्नी है उसको कंप्लीट कीजिए और फिर उसके बाद अगर आप दोबारा से एरियाज ऑफ लर्निंग या एरियाज ऑफ इंटरेस्ट रिव्यू करना चाहते हैं या उसमें कोई नए टॉपिक्स ऐड करना चाहते हैं, राइट हैंड कॉर्नर पे आ जाइए आईबीएम स्किल्स बिल के पेज पे। यहाँ पे आपको 9 डॉट्स दिख जाएंगे, उसके पास ही ये सर्कल नजर आएगा जहाँ पे आपके नाम के इनिशियल्स होंगे। यहाँ से आप आ जाइए प्रोफाइल में, दोबारा से आपको एरियाज ऑफ इंटरेस्ट सेक्शन में लाया जाएगा। यहाँ पे जो भी आपने टॉपिक पहले चूज किया था, अगर आप उसके बारे में पढ़ चुके हैं और आगे नहीं पढ़ना चाहते तो उसको अनचेक कीजिए। जो नया टॉपिक है जिसके बारे में आप सीखना चाहते हैं उसको चेक कीजिए और यहां पे आप नीचे आके जैसे हम देख पा रहे लैंग्वेज मेंशन किया है, तो अगर आप ये कोर्सेज जो हैं इंग्लिश से ज्यादा हिंदी में कंफर्टेबल है पढ़ने के लिए तो आप यहाँ हिंदी भी सिलेक्ट कर सकते हैं, ताकि आपका जो पूरा आईबीएम स्किल्स बिल प्लेटफॉर्म का लर्निंग है हिंदी लैंग्वेज में भी आपके सामने प्रेजेंट किया जाएगा। जैसे आपने अपने एरियाज ऑफ इंटरेस्ट चूज कर लिए, आप स्क्रोल अप करके यहाँ पे आईबीएम स्किल्स बिल पे क्लिक कीजिए और आपको डैशबोर्ड पे लाया जाएगा। यहाँ से हम आगे बढ़ते हैं, कैसे हम कोर्सेज फाइंड कर सकते हैं इस पर्टिकुलर प्लेटफॉर्म पे। सो हम रिकमेंडेशंस में आ जाएंगे और यहाँ से कोर्स कैटलॉग चूज करते हैं। कोर्स कैटलॉग चूज करने के बाद दोबारा से हमारे सामने टेक्निकल स्किल्स, वर्कप्लेस स्किल्स प्रेजेंट किया जाता है। इस सेगमेंट में अगर आप टेक्निकल स्किल्स में कुछ पढ़ना चाहते हैं, कोई टॉपिक चूज करना चाहते हैं, जैसे IoT हुआ या ओपन सोर्स टेक्नोलॉजी हुआ, आप उस टॉपिक को चेक कीजिए। वहां पे जाके आप अपनी पूरी लर्निंग कंप्लीट करेंगे और फिर टुवर्ड्स दी एंड एक फाइनल असेसमेंट होगा जिसको सबमिट करके आपको 85% का स्कोर लाना है, ताकि आपका डिजिटल बैच और सर्टिफिकेट आपको इशू हो जाए। और अगर आप ऐसे एक स्टूडेंट हो जो अपने आप को अपस्किल करना चाहते हैं या नई चीजों के बारे में सीखना चाहते हैं पर आपको टेक्नोलॉजी के बारे में सीखने में कोई इंटरेस्ट नहीं है या दिलचस्पी नहीं है, आप सीधा आ जाइए वर्कप्लेस स्किल्स सेक्शन में। यहाँ पे आपको काफी सारे टॉपिक्स मिल जाएंगे, डिजिटल लिटरेसी, फाइनेंशियल लिटरेसी, जॉब रेडीनेस, डिजाइन थिंकिंग, करियर प्लानिंग एंड एक्सप्लोरेशन। जिस भी टॉपिक के बारे में आप अपने स्किल्स एनहांस करना चाहते हैं उस टॉपिक के बारे में आप सीख सकते हैं। तो ये हुआ एक मेथड आईबीएम स्किल्स बिल प्लेटफॉर्म पे कोर्सेज ढूंढने का। दूसरा मेथड क्या है जिसके थ्रू आप आईबीएम स्किल्स बिल प्लेटफॉर्म पे कोर्सेज कर सकते हैं, तो ये जो डैशबोर्ड है यहां पे आपको ये दिख रहा होगा, व्हाट विल यू लर्न टुडे। यहां पे आप जो भी टॉपिक के बारे में सीखना चाहते हैं उस टॉपिक का नेम टाइप कर सकते हैं। जैसे कि एग्जाम्पल, अगर आप AI के बारे में सीखना चाहते हैं तो मैं यहाँ पे आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस टाइप कर सकती हूँ, पर अगर आप देख पा रहे हो तो मैंने आर्ट करके ही वर्ड टाइप किया और सारे जो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस रिलेटेड टॉपिक्स है उसकी यू नो ऑप्शंस आ गई हैं। तो मैं ये AI का ऑप्शन या आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस पिक करती हूँ जहां पे सारे कोर्सेज जो हैं जो AI के अंडर आते हैं वो मेरे सामने प्रेजेंट किए जाएंगे। जिस भी कोर्स के बारे में आप सीखना चाहते हो, लेट्स से आप AI फाउंडेशंस और कोलैबोरेशन ऑफ IST एंड IBM के बारे में सीखना चाहते हैं, तो इस चैनल लिंक पे क्लिक कीजिए, फिर आपको लाया जाएगा लर्निंग प्लान सेक्शन में। इसको सिलेक्ट कर लेते हैं हम और फिर हम आ जाएंगे जहां सारे मॉड्यूल्स इस पर्टिकुलर लर्निंग टॉपिक के अंडर हैं। तो इस प्लेटफॉर्म पे जितना सारा लर्निंग है, सारे जो 13,000 कोर्सेज हैं वो एक ऑडियो विजुअल फॉर्मेट में है, जहां पे आपको थोड़ी रीडिंग करनी होगी, थोड़े वीडियोस देखने होंगे और छोटे छोटे क्विजेस होंगे जिसको आपको अटेम्प्ट करने पड़ेंगे। हर मॉड्यूल कंप्लीट करने के बाद, जैसे आपने मॉड्यूल 1 किया और आप मॉड्यूल 2 की तरफ बढ़ रहे हैं, तो मॉड्यूल 1 के एंड में एक मिनी असेसमेंट होगा जिसको आपको अटेम्प्ट करना है,
है, जिसके बाद आप मॉड्यूल टू तक जा सकते हैं। इसी प्रकार जब आप फाइनल मॉड्यूल पे आते हैं, जैसे इस कोर्स में मॉड्यूल 5 फाइनल मॉड्यूल है, इसको कंप्लीट करने के बाद एक फाइनल असेसमेंट होगी जिसे आप अटेम्प्ट कीजिएगा। इसमें आपको 85% अपना स्कोर लाना है, और जैसे आपने फाइनल असेसमेंट लीजिए समझे आज कंप्लीट किया है और सबमिट किया है, दोपहर को अगर 4 बजे आप कंप्लीट करके सबमिट करते हैं, तो कल जो है 27 नवंबर को 5 बजे के बाद आपका सर्टिफिकेट जो है आप व्यू कर सकते हैं इस पर्टिकुलर कोर्स को कंप्लीट करने के लिए। सो 24 आवर्स के बाद आप अपना सर्टिफिकेट व्यू कर पाएंगे, जिसके लिए आपको सिंपली लॉग इन करना है दोबारा से IBM स्किल्स बिल्ड प्लेटफॉर्म पे। जिस टॉपिक पे आपने कोर्स कंप्लीट किया है और अपना फाइनल असेसमेंट सबमिट किया है, उस टॉपिक के ई लर्निंग पेज पे आ जाइए, और बिकॉज आपने 24 आवर्स पहले अपना कोर्स कंप्लीट किया, 85% स्कोर गेन किया है अपने फाइनल असेसमेंट में, आपको ये मार्क कंप्लीट बटन दिख जाएगा 24 आवर्स लेटर, जिस पे हम क्लिक करते हैं और तुरंत ये ड्यूरेशन विंडो ओपन हो जाता है। अब ये ड्यूरेशन विंडो जो है, ये कोर्स का ड्यूरेशन मेंशन करता है, इसमें प्लीज कोई चेंजेस मत कीजिए। अगर ये 3 घंटे का कोर्स है तो 3 घंटे हैं, तो सिंपली इसको सबमिट कर दीजिए, बिकॉज अगर आप ड्यूरेशन बदल देते हैं इस ड्यूरेशन विंडो में, तो आपका जो डिजिटल बैच और सर्टिफिकेट है वो आपको इश्यू नहीं होता है। और जैसे आप वो मार्क कंप्लीट रिमूव कंप्लीशन में मूव होता है, आप एक्शंस में आ जाइए। फर्स्ट ऑप्शन आपको देखेगा वो है व्यू कंप्लीशन सर्टिफिकेट, और आपका सर्टिफिकेट आपके आंखों के सामने प्रेजेंट है। इसका स्क्रीन प्रिंट ले लीजिए और सेव कीजिए, या प्रिंट पिक क्लिक करके इसको एक PDF फॉर्मेट में सेव कर सकते हैं। और आप आगे बढ़ते हैं और आप काफी सारे कोर्सेस पे जानकारी लेते हैं, आपकी लर्निंग एनहेंस करते हैं। एक मिनट प्लीज, सॉरी अबाउट दैट। और जैसे आप काफी सारे कोर्सेज कंप्लीट करते हैं, आप स्कूल जाके अपने एजुकेटर्स को बताते हैं कि सर या मैम मैंने ये इतनी सारी कोर्सेज किए हैं, और वो आपको कहते हैं कि कोई सर्टिफिकेट्स ले आइए ताकि हम बाकी बच्चों को दिखा सकें और उनको भी आपकी तरह मोटिवेट कर सकें कोर्सेज करने के लिए। और जैसे आप स्कूल से घर आते हो, आप लॉग इन करते हो, आपके जो भी डिवाइस के थ्रू आपने कोर्सेज किए थे, और आप ढूंढने की कोशिश करते हो जहां भी आपने सेव किया है ये सर्टिफिकेट्स, आपको पर अनफॉर्चुनेटली कोई सर्टिफिकेट मिलता नहीं है, तो आप थोड़े घबरा जाते हो कि यार मैंने कोर्सेस तो किए, मेरे सर्टिफिकेट्स कहाँ गए। कोई भी टेंशन लेने की बात नहीं, आपने सिंपली वापस IBM स्किल्स बिल्ड प्लेटफॉर्म पे अपने रजिस्टर्ड ईमेल आईडी और पासवर्ड से लॉग इन करना है, जिसके माध्यम से आपने कोर्सेज कंप्लीट किए हैं, और फिर आ जाना है ये प्रोग्रेस में, और फिर आप आ जाइए कंप्लीटेड लर्निंग में। यहाँ पे आपने जितने सारे कोर्सेज कंप्लीट किए होंगे IBM स्किल्स बिल्ड प्लेटफॉर्म पे, वो सारे आपके आंखों के सामने प्रेजेंट हो जाते हैं। जो भी टॉपिक का आपको सर्टिफिकेट शेयर करना है अपने फ्रेंड्स के साथ या अपने एजुकेटर्स के साथ, आप उस टॉपिक को चूज कीजिए, फिर एक्शंस में आ जाइए, आपको व्यू कंप्लीशन सर्टिफिकेट नजर आएगा। यहाँ पे जैसे आपको ये व्यू कंप्लीशन सर्टिफिकेट नजर आता है, इसको आप दोबारा से प्रिंट पे क्लिक करके PDF में सेव कर सकते हैं, या स्क्रीन प्रिंट ले लीजिए और अगले दिन जाके अपने एजुकेटर्स के साथ उसको आप शेयर कर सकते हैं, जो वो आपके फ्रेंड्स के साथ भी शेयर कर सकते हैं। ये एक मेथड हुआ जहां पे हम IBM स्किल्स बिल्ड प्लेटफॉर्म पे लॉग इन करके कोर्सेज कंप्लीट करके बैचेस डिजिटल सर्टिफिकेट गेन कर सकते हैं। जहां तक इन डिजिटल बैचेस की बात आती है, जो ये आपको नजर आ रहे हैं, ये क्रेडली करके एक फर्म है जो ये डिजिटल बैचेस इशू करती है, और जैसे ही आप कोर्स कंप्लीट करते हो और आपकी डिजिटल बैच रेडी होती है व्यू करने के लिए, क्रेडली आपके रजिस्टर्ड ईमेल आईडी पे एक ईमेल सेंड करते हैं विद अ लिंक। एक लिंक भी होता है इस ईमेल में, जिसके थ्रू आप क्रेडली का प्रोफाइल, क्रेडली का आपका जो अकाउंट है उसको एक्सेस कर पाएंगे। उस लिंक पे क्लिक करके जैसे आप ये साइन इन पेज पे आ जाते हैं, यहाँ पे आप अपना ईमेल आईडी मेंशन कीजिए, एक पासवर्ड क्रिएट कर लीजिए, और फिर सिंपली साइन इन पे क्लिक कर दीजिएगा। साइन इन पे क्लिक करने के बाद आपको लाया जाएगा एक ऐसे पेज पे, जहां पे आप अगर अपनी फोटो अपलोड करना चाहते हैं या अगर आपका प्रोफाइल लिंक एडिट करना चाहते हैं, तो ये सब कर सकते हैं। अगर ये सब नहीं करना चाहते, तो यहाँ पे ऊपर आपको ये ह्यूमन आइकन दिख रहा है, जिसके पास 3 लाइन से यहाँ पे क्लिक कर दीजिए, डैशबोर्ड करके जो ऑप्शन है वहां पे आ जाइएगा, और आपको आपके सर्टिफिकेट्स नजर आ जाएंगे। इनकेस आप ये सर्टिफिकेट्स कोई भी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे
प्रमोट करना चाहते हैं तो सिंपली ये शेयर बटन पे क्लिक करते हैं हम। यहाँ से हम आ जाएंगे डाउनलोड बैच इमेज या डाउनलोड सर्टिफिकेट पे। इसको डाउनलोड करके आप डायरेक्टली अपने व्हाट्सएप स्टेटस में या कहीं भी कोई भी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे अपलोड करना कर सकते हैं। अगर यहीं से डायरेक्टली आपको अपना बैच फेसबुक पे या ट्विटर पे या लिंक्डइन पे अपलोड करना है तो वो भी कर सकते हैं। आपके ये बैचेस लिंक्डइन का आपका जो प्रोफाइल है वहां पे एक सेक्शन होता है लाइसेंसेस एंड सर्टिफिकेट्स, जहां पे ये अपलोड हो जाते हैं। और इस बैचेस की कोई भी वैलिडिटी या एक्सपिरेशन डेट नहीं होता, जिसका मतलब ये होता है कि आपके लिंक्डइन प्रोफाइल पे ये बैचेस हमेशा नजर आएंगे अनटिल एंड अनलेस आप खुद जाके अपने प्रोफाइल में कोई चेंजेस करते हैं। तो इस प्रकार हम IBM स्किल्सविल में लॉग इन करते हैं और हम कोर्सेज कंप्लीट करके हमारे डिजिटल बैचेस एंड सर्टिफिकेट्स गेन कर सकते हैं। नाउ आगे बढ़ते हैं और AI का जो फन पार्ट है, जो है जेनरेटिव AI, उसके बारे में इंफॉर्मेशन गेन करेंगे, जिसके लिए ओवर टू यू असीम। थैंक यू स्वाति। सो गाइस, आप लोगों को ऑलरेडी आई एम श्योर पता होगा जेनरेटिव AI क्या होता है। सो वी विल टॉक अबाउट दैट, हम लोग उसके बारे में डिस्कस करेंगे। एंड उससे पहले मैं आप लोगों से एक शेयर करना चाह रहा हूँ, जो कि एक रिव्यू पब्लिश किया गया था हार्वर्ड बिजनेस पब्लिशिंग द्वारा। जस्ट अ सेकेंड स्वाति, आई एम स्टिल, आई थिंक वो अभी लोड हो रही है मेरे लिए स्क्रीन। आप लोगों को, बच्चों को दिख पा रहा है? आर यू एबल टू रीड दिस? यस सर। ओके ओके, आई थिंक देर इज सम इंटरनेट इश्यू एट माय एंड। जस्ट अ सेकेंड, आई एम जस्ट गोइंग टू टेक आउट द प्रेजेंटेशन। ओके, सो जो उन्होंने हार्वर्ड बिजनेस पब्लिशिंग ने रिव्यू दिया था, द फ्यूचर ऑफ AI इज हेयर, द वर्ल्ड इज ट्रांसफिक्स्ड बाय द मार्वल ऑफ चैट GPT एंड अदर जेनरेटिव AI टूल्स। इट इज क्लियर जेन AI विल ट्रांसफॉर्म द बिजनेस लैंडस्केप। और मैं इस बात से बहुत ज्यादा सहमत हूँ, क्योंकि आप लोग भी, मुझे पता है आप लोग भी एग्री करते होंगे, जिस तरीके से हम लोग AI को शिफ्ट करते हुए देख रहे हैं हर चीज में, टेक्नोलॉजी के अंदर। तो हमें पता है कि बहुत जल्द ही हमें AI का यूज हर जगह पे दिखना शुरू हो जाएगा, जो कि ऑलरेडी स्टार्ट हो चुका है। और आप लोगों ने बहुत अच्छे अच्छे एग्जाम्पल्स भी दिए, सो आप लोगों को भी ऑलरेडी पता है जेन AI की वैल्यू। सो लेट्स टॉक अबाउट कि जेन AI होता क्या है, ठीक है? तो मूविंग ऑन टू द नेक्स्ट स्लाइड प्लीज। सो जेनरेटिव AI, तो लाइक द नेम सेज, टू जेनरेट, राइट? तो हम लोग जेनरेट करते हैं इससे इंफॉर्मेशन, और ये इंफॉर्मेशन बहुत अलग अलग फॉर्म में हो सकती है। जैसे कि एक कोडिंग हो सकती है, इमेज फॉर्म में हो सकती है, टेक्स्ट के फॉर्म में हो सकती है, या सिमुलेशंस, 3D ऑब्जेक्ट्स। तो ऐसी बहुत सारी तरीकों से ये चीज क्रिएट हो जाती है। अब रही बात ये क्यों इतना इंपॉर्टेंट है, सो जेनरेटिव AI की खासियत ये है कि ये ना सिर्फ और सिर्फ एक एग्जिस्टिंग डेटा पे ही जनरेट नहीं करता है ये, बल्कि एग्जिस्टिंग डेटा से एक नया इंफॉर्मेशन क्रिएट करने का टैलेंट रखता है, जिसकी वजह से ये टेक्नोलॉजी इतनी ज्यादा यूजफुल है हमारी हर फील्ड के अंदर। और इसी वजह से जनरेटिव AI को इतना ज्यादा वैल्यू किया जा रहा है, ठीक है? तो मूविंग ऑन टू द नेक्स्ट थिंग, एंड वी वॉन्ट टू शो यू गाइज अलॉट अबाउट जेनरेटिव AI, कि ये कहाँ कहाँ इस्तेमाल हो रहा है, इसका यूज किस तरीके से इस टाइम पे किया जा रहा है और किया जाएगा। तो हम लोग एक छोटा सा वीडियो दिखाते हैं आपको और फिर आगे बढ़ते हैं।
ये वीडियो था गाइस, एंड बहुत ही इंटरेस्टिंग वीडियो है. और कितनी चीजें एआई के थ्रू करी जा सकती हैं. तो आप लोगों को हम लोग तभी ये सब चीजें इंट्रोड्यूस करवा रहे हैं ताकि यू आर द फ्यूचर. आप लोग ऑलरेडी इतना कुछ जानते हैं, आप लोग ग्रो करे हैं एक टेक्नोलॉजी के साथ. सो ये एआई में आपको अगर इंटरेस्ट बनता है और आपको कोई भी नॉलेज लेनी है, तो जैसे स्वाति ने भी दिखाया हमें IBM स्किल्स बिल्ड पे, ऐसे बहुत सारे कोर्सेज भी अवेलेबल हैं जेन एआई के ऊपर, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के ऊपर, उनके फंडामेंटल्स. तो वो आप लोग वहां से अपना एक बेस क्रिएट कर सकते हैं. और इसके बाद आपके लिए बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज ओपन हो जाएंगी, नई जॉब अपॉर्चुनिटीज ओपन हो जाएंगी, जिनको हम अभी आगे सेशन में भी इंट्रोड्यूस करेंगे आप लोगों से, ताकि आप लोगों को एक पूरा एक विजन मिल जाए कि हमें इस तरीके से अपने करियर को परसू करना है. बड़े होके मुझे ये बनना है या इस तरीके से काम शुरू करना है, राइट? तो कितनी सारी चीजें हैं जो आप कर सकते हैं. बल्कि आप जो एग्जिस्टिंग अपने स्कूल में प्रोजेक्ट्स बनाते हैं, तो उसमें आप बहुत सारी यूटिलाइज कर सकते हैं एआई एप्लीकेशंस को, जो कि हम लोग आपसे इंट्रोड्यूस भी करेंगे. और साथ ही साथ IBM स्किल्स बिल्ड जैसे प्लेटफॉर्म पे आपको और चीजें सीखने को मिलेंगी, जो कि आपके लिए बेनिफिशियल रहेंगी. और मूविंग ऑन टू द नेक्स्ट स्लाइड प्लीज. ओके, सो डेटा ऑगमेंटेशन. सो ये हम लोगों को आपसे आपसे इंट्रोड्यूस इसलिए बहुत जरूरी था करना, क्योंकि डेटा ऑगमेंटेशन का बहुत ज्यादा यूज होता है हमारे जेनरेटिव एआई के अंदर. और ये किस तरीके से होता है? सो डेटा ऑगमेंटेशन होता क्या है कि ये हमारा जो एग्जिस्टिंग डेटा सेट है, अगर आप याद करें, स्वाति ने हमें इंट्रोड्यूस किया था मशीन लर्निंग से, राइट? तो मशीन लर्निंग के अंदर हमें डेटा सेट चाहिए होता है, ताकि हम उस डेटा या इंफॉर्मेशन को हम लोग टीच कर सके, उसको यूज करके एक मशीन को, एआई मशीन को, ठीक है? और वो जैसे अगर कोई आप लोग आए हैं, आप स्कूल में ज्वाइन करा आपने, तो आपके टीचर्स आपको सिखा रहे हैं, राइट? तो आप मशीन की तरह काम कर रहे हैं, राइट? सो वी आर द मशीन्स एंड वी आर गेटिंग द नॉलेज फ्रॉम आर टीचर्स, है ना? तो उसी तरीके से एआई की जो मशीन है, वो हम उसके टीचर बन जाते हैं. और हम उसे एक डेटा सेट देते हैं या बुक्स देते हैं, जहां से वो रिट्रीव करता है इन्फॉर्मेशन. अब ये लिमिटेशन होती है हमारे डेटा पे. तो जितना अच्छा डेटा सेट होगा, उतना अच्छा मशीन ऑपरेट करेगा. तो ये डेटा ऑगमेंटेशन की टेक्निक क्या है? अगर हमारे पास डेटा या इंफॉर्मेशन कम है, और हमें उस इंफॉर्मेशन से ही यूज करके मल्टीपल चीजें करवानी है एक मशीन को, तो डेटा ऑगमेंटेशन का प्रोसेस यूज होता है. तो इसमें एक एग्जांपल दिया है, जैसे आप फोटो में देख पा रहे हैं, एक जो डॉगी है वो लेफ्ट साइड में देख रहा है, राइट? तो हमने सेम इमेज को यूज करा, और उस सेम इमेज से यूज करके उस डॉगी को फ्रंट फेस करवाया, ऑपोजिट डायरेक्शन में फेस कराया, तो इस तरीके से मल्टीपल उसकी पोजीशंस चेंज कर दी. तो हम लोग इस तरीके से एक डेटा सेट को इंक्रीज करते हैं, डेटा ऑगमेंटेशन जिसे बोलते हैं. और ये हम लोग इमेजेस को भी एक्सपैंड कर सकते हैं, शॉर्ट कर सकते हैं, कलर चेंज कर सकते हैं, उनके अलग अलग हम लोग चीजें इस तरीके से हम डेटा सेट को एक्सपैंड कर सकते हैं. सो दिस इज डेटा ऑगमेंटेशन एंड इट इज वेरी इंपॉर्टेंट. नाउ टॉकिंग अबाउट, हम लोग बात करते हैं टेक्स्ट जेनरेशन की. और आप लोगों ने ऑलरेडी एग्जाम्पल दिया था जैसे चैट जीपीटी का, तो एक LLM, राइट? तो ऐसे और भी बहुत सारे एग्जाम्पल्स हैं हमारे पास, जो कि हमारे टेक्स्ट जेनरेशन के अंदर यूज होते हैं. और हम आई एम श्योर आपने को पायलट के बारे में भी सुना होगा. तो ऐसे आप ऑलरेडी यू गाइज नो अबाउट वॉट आर द टूल्स आउट देयर. तो अब हम लोग LLMs का काम क्या होता है? बेसिकली उनका काम ये है कि वो टेक्स्ट के थ्रू हमारे टेक्स्ट को अंडरस्टैंड करके एक कंप्लीटली न्यू चीज क्रिएट कर रहे हैं बेस्ड ऑन द टेक्स्ट वी हैव प्रोवाइडेड, राइट? एंड दे कुड ऑल्सो रिटर्न द आंसर इन द टेक्स्ट फॉर्म इटसेल्फ, और मे बी इट्स एन एप्लीकेशन, जो एप्लीकेशन है जो कि हमारे टेक्स्ट टू वीडियो कन्वर्टर है, या फिर टेक्स्ट टू ऑडियो कन्वर्टर है. तो इस तरीके से भी एप्लीकेशन अवेलेबल हैं. तो हम लोगों को एक चीज आपसे शेयर करनी है, जो कि वीडियो कन्वर्टर है, और वो टेक्स्ट हमने डाला उसके अंदर, और हमने उसे गाइड प्रॉम्प्ट्स दिए कि हमें इस तरीके से वीडियो जेनरेट करनी है. तो वो वीडियो देखते हैं किस तरीके से एआई केपेबल था जेनरेट करने के लिए. Thank you.
सो गाइज, ये बहुत ही इंटरेस्टिंग वीडियो थी, है ना? और ये सारी की सारी वीडियो जो है वो जनरेट की गई है यूजिंग एआई। तो इस तरीके से एआई एप्लीकेशंस और टूल्स बन चुके हैं जहां पे इन इस तरीके से वीडियोस भी क्रिएट हो रही हैं। और अगर हम बात करें एआई से पहले, अगर ये सेम वीडियो अगर हमें क्रिएट करनी होती तो उसमें बहुत समय लगता, उसके अलावा बहुत पैसा लगता और बहुत ज्यादा इसमें हमारी वो मैन पावर लगती, क्योंकि एक वीडियो एडिटर, एक वीडियो डायरेक्टर, एक ग्राफिक्स का बंदा, तो इस तरीके से बहुत सारे लोग इसमें इन्वॉल्व हो जाते। लेकिन अब आपके पास ऐसा एक टूल मिल गया है जहाँ पे आपको सिर्फ प्रॉम्प्ट्स लिखने आने चाहिए, आपको पता होना चाहिए मेरे को कमांड कैसे देनी है और क्लैरिटी होनी चाहिए, तो वो ऑटोमेटिकली आपके लिए इतना अच्छा विद इन फ्यू मिनट्स वो वीडियो क्रिएट कर देगा। तो ये अगर आप में से कोई भी इंटरेस्टेड है इस फील्ड को परसू करने के लिए, मे बी आप लोग मूवी लाइन में आना चाह रहे हैं, एनिमेशन क्रिएट करना चाह रहे हैं, आप आर्टिस्ट हैं, ठीक है, तो आप इस फील्ड में हैं तो आपके लिए बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज ओपन हो चुकी हैं ऑलरेडी। आप अभी से एक्सप्लोर करना शुरू कर सकते हैं और अपने स्किल्स को एनहेंस कर सकते हैं, राइट? सो लाइक स्वाति ने हमें दिखाया था एक कन्वर्टर जो एनिमेशन कन्वर्ट कर रहा है। आप लोग इस तरीके से भी अपना फ्यूचर देख सकते हैं। सो यू कैन एक्सपैंड योर होराइजंस, आप लोग ढूंढ सकते हैं, स्किल बिल्ड कर सकते हैं और वो सारी आपके पास ऑप्शंस अवेलेबल हैं आज की डेट में। आपको जस्ट राइट पाथ चाहिए है जो कि एक स्किल्स बिल्ड जैसा प्लेटफॉर्म प्रोवाइड कर रहा है। और ये मैं क्यों बोल रहा हूँ, बिकॉज अगर आप सपोज कीजिए स्किल्स बिल्ड पे जाते हैं और आप एक जेनरेटिव एआई के अंडर या कुछ किसी का भी कोर्स आप देखते हैं तो वो आपको पूरा आगे का रोड मैप भी दिखा देता है कि नेक्स्ट कोर्स कौन सा आपको करना चाहिए, आपके लिए कौन कौन सी जॉब अपॉर्चुनिटीज ओपन हो जाएंगी। तो आप उस तरीके से अपने फ्यूचर को एनविजन कर सकते हैं और आप उस तरीके से प्रिपेयर हो सकते हैं। तो मूविंग टू द नेक्स्ट स्लाइड प्लीज। सो ट्रेंडिंग जॉब्स, अब ये हॉट टॉपिक बन चुका है जब से एआई शुरू हुआ है। बहुत ज्यादा आर्ग्यूमेंट होता है लोगों के बीच में कि क्या एआई सबकी जॉब छीन लेगा। तो हम लोग जानते हैं कि एआई की वजह से यस, बहुत सारी जॉब्स लूज होंगी बिकॉज एआई उनको रिप्लेस करेगा। लेकिन उसी टाइम पे एआई जिस हिसाब से ग्रो कर रहा है तो बहुत सारी जॉब्स ओपन हो रही हैं। सो अगर आप एक इंसान हैं, डजेंट मैटर आपकी उम्र क्या है, लेकिन अगर आपकी अंदर एक वो है किसी चीज को परसू करने के लिए, स्किल्स बढ़ाने हैं आपको, ठीक है, तो आपको कॉन्स्टेंटली ग्रो करना होगा अब टेक्नोलॉजी के साथ साथ। तो आप लोगों, क्योंकि अभी आप एक लर्निंग स्टेज पे हैं, तो आप लोगों के लिए बहुत बेटर भी है और इजी भी है कंपेयर टू कोई मेरी एज का हो या आपके जो टीचर्स हैं हमें स्किल्स बढ़ाने के लिए, राइट? बट स्टिल अगर हमें इस को परस्यू करना है तो हमें स्किल्स बढ़ाने हैं। और स्किल्स कैसे बढ़ते हैं, वी हैव शोड यू द प्लेटफॉर्म, राइट? नाउ लेट्स टॉक अबाउट द ट्रेंडिंग जॉब्स जो हम लोग के लिए ओपन हो रही हैं, किस तरीके की जॉब्स। सो लेट्स रीड देम आउट। तो सस्टेनेबल एआई सॉल्यूशंस आर्किटेक्ट, दिस इज समथिंग जो आप परस्यू कर सकते हैं। मे बी आप जाना चाहते हैं, क्लाइमेट डेटा साइंटिस्ट बनना चाहते हैं, विच इज ऑल्सो ह्यूज, है ना? और हम कितना देख पा रहे हैं जेनरेटिव एआई कितना यूज हो रहा है इस चीज के अंदर, या फिर एआई कितना यूज हो रहा है। रिन्यूएबल एनर्जी एआई स्पेशलिस्ट, सस्टेनेबल एग्रीकल्चर एआई इंजीनियर, ग्रीन बिल्डिंग एआई डेवलपर, एआई पावर्ड वेस्ट मैनेजमेंट स्पेशलिस्ट। तो आप ये देख पा रहे होंगे कि कितना कुछ सस्टेनेबिलिटी से रिलेटेड है और होना भी चाहिए। हम लोग ने सब एसडीजीज के बारे में पढ़ा है, 2030 डेट भी आ रही है, सो जितना भी हो सकता है एफर्ट हम लोग उसके टुवर्ड्स डालना ही चाहिए। तो ये कुछ जॉब अपॉर्चुनिटीज हैं जो ओपन हो चुकी हैं और आगे भी होंगी, तो आप लोग इसको भी परसू कर सकते हैं। नाउ मूविंग टू द नेक्स्ट स्लाइड प्लीज। सो रोड मैप, नाउ गाइज ये बहुत इंपॉर्टेंट है, तो अगर आप किसी को भी नींद आ रही है अभी इस टाइम पे जाग जाओ, क्योंकि ये जो हमारी तरफ से एक रोड मैप रेडी है आप लोगों के लिए, जो आप लोग ऑलरेडी फर्स्ट स्टेप ले चुके हैं। तो इसमें 6 स्टेप्स हैं। फर्स्ट स्टेप जो आपका था वो था फ्यूचर रेडी होना,
यानी कि एक स्किल्स बिल्ड जैसे प्लेटफॉर्म पे ज्वाइन करना, तो थैंक्स टू ऑल योर टीचर्स जिन्होंने आपकी हेल्प करी, और आप लोग ऑलरेडी ये स्टेप ले चुके हैं. सेकंड स्टेप क्या है, हमें अर्न योर डिजिटल बैज या सर्टिफिकेट. तो स्वाति हमें सिखा चुकी हैं कि किस तरीके से हमें वो बैचेस लेने हैं. हम लोग इस सेशन की रिकॉर्डिंग भी शेयर करेंगे. आई एम श्योर आपके डाउट्स भी होंगे बहुत सारे, तो आप वो कभी भी हमसे पूछ सकते हैं अपने टीचर कोऑर्डिनेटर के थ्रू. तो आप लोगों को नेक्स्ट स्टेप में बैच खरीदना नहीं है, सॉरी, जीतना है, राइट? सो इट इज ऑल फ्री, एवरीथिंग इज फ्री ऑफ कॉस्ट. तो आप जैसे ही आप सर्टिफिकेट ले लेते हैं, तो यू बिकम एलिजिबल. हमारा एक फ्यूचर टेक ओलम्पियाड होता है हर साल. लास्ट ईयर 70,000 बच्चों ने पार्टिसिपेट करा था, और इस साल वी आर एक्सपेक्टिंग 1.25 लाख प्लस स्टूडेंट्स पार्टिसिपेट करेंगे, जहां पे बहुत सारे मेडल्स, गिफ्ट प्राइजेस, अलग अलग चीजें आप लोग जीत सकते हैं. तो आप लोग एलिजिबल हो जाएंगे इसके लिए. ऑलरेडी रजिस्ट्रेशन ओपन है, हम लोग आपके स्कूल के साथ शेयर कर देंगे. यू गैस कैन रजिस्टर फॉर इट, और आपको ऑनलाइन टेस्ट होगा, वो आप ओलम्पियाड में हिस्सा ले सकते हैं. और देन मूविंग टू द नेक्स्ट फेज. तो नेक्स्ट स्टेज जो है हमारा स्टेप 4 है, यानी कि AI फॉर सस्टेनेबिलिटी हैकाथॉन. तो इसमें बहुत सारे मिनी चैलेंजेस रखे गए हैं, जिसमें आप पार्टिसिपेट करेंगे, और आप लोगों को सबमिशंस करनी होंगी, अपने प्रोजेक्ट आइडियाज देने होंगे अराउंड सस्टेनेबिलिटी और फ्यूचर टेक्नोलॉजी से लिंक, जो कि सारे की सारी चीजें आपकी स्किल्स बिल्ड प्लेटफॉर्म पे अवेलेबल हैं. तो आप लोगों को ये ध्यान रखना है कि कुछ भी ओलंपियाड के लिए तैयारी करनी है, आगे हैकाथॉन के लिए तैयारी करनी है, तो इसका सारा का सारा जो हम लोग क्रिएट करते हैं क्वेश्चन पेपर्स और ये सब, ये सारा IBM स्किल्स बिल्ड प्लेटफॉर्म के कोर्सेज के अलॉन्ग होता है. तो आप लोग को उसको एक्सप्लोर करना जरूरी है जीतने के लिए, ठीक है? और देन मूविंग टू द नेक्स्ट वन. तो ये स्टेज जो भी क्लियर कर लेगा, जो सिलेक्टेड पार्टिसिपेंट्स रहेंगे, उनको चांस मिलेगा स्टेज 5 पे आने का, जो कि है AI इनोवेशन एक्सेलरेटर, जहां की जो हैकाथॉन से सिलेक्टेड स्टूडेंट्स हैं उनको सपोर्ट दी जाएगी, गाइडेंस दी जाएगी एक्सपर्ट्स द्वारा. उनके जो प्रोजेक्ट सबमिट कर रहे थे उसको हम लोग हेल्प करेंगे आपको डेवलप करने में. तो ये बहुत इंटरेस्टिंग फेज है, और इसको रीच करने के लिए बहुत मेहनत भी करनी पड़ेगी, बट ऑल्सो बहुत सारी मस्ती भी होगी, क्योंकि जितने भी आप कोर्सेज भी देख रहे हैं IBM पे, वो बहुत ही इंटरेक्टिव कोर्सेज हैं विद वीडियोज, गेम्स, तो बहुत मजेदार चीज होगी ये आपके लिए. और तो जैसे ही आप ये स्टेज 5 या स्टेप 5 क्लियर कर लेते हैं, तो IBM एक्सपर्ट मेंटरिंग राउंड होता है, 6 स्टेप है वो हमारा, जहाँ पे IBM एक्सपर्ट द्वारा आपको मेंटरशिप मिलेगी, 1M1B टीम के द्वारा आपको मेंटरशिप मिलेगी, और ऐसे बहुत सारी आपको कनेक्शंस और नेटवर्किंग अपॉर्चुनिटीज मिल जाएंगी, जहाँ से आप नेक्स्ट अपने लाइफ की टूवर्ड्स बढ़ सकते हैं. जैसे हमारे बहुत इवेंट्स होते हैं IBM के भी, और CBSE के इवेंट्स होते हैं. तो अगर आपका प्रोजेक्ट अच्छा है, आप अच्छा कर रहे हैं, तो आपको इन्विटेशन आएगा, आप एज अपने स्कूल की तरफ से आप रिप्रेजेंट कर सकते हैं उस प्रोजेक्ट को, आप शोकेस कर सकते हैं इतने इतने अच्छे लोगों के आगे, तो आपके लिए अपॉर्चुनिटीज उस हिसाब से बढ़ जाएंगी. तो ये हमारे स्टेप्स थे. अब इसमें अपार्ट फ्रॉम दिस, ये रिकग्निशन अपॉर्चुनिटीज भी हैं, नॉट जस्ट फॉर स्टूडेंट्स बट फॉर टीचर्स एंड फॉर आपके स्कूल के लिए भी. तो इसमें जो भी अच्छा परफॉर्म करेगा, उनका उनको न्यूज़लेटर्स में, सोशल मीडिया चैनल्स पे प्रमोशन की जाएगी, उनके प्रोजेक्ट्स के बारे में हम लोग हर जगह डिस्प्ले करेंगे. तो ये बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज हैं जो आप लोगों के लिए अवेलेबल हैं. तो ये हमारी तरफ से था गाइस. आई होप यू आर द फ्यूचर नाउ, एंड यू आर द जेनरेशन AI. सो एंड यू आर लुकिंग टुवर्ड्स सस्टेनेबिलिटी. सो आप लोगों से हम लोग यही चाहते हैं, और कैन यू बी द वन टू ब्रिंग इन स्मार्ट एनर्जी मैनेजमेंट सिस्टम्स? मे बी आप लोगों की तरफ से कुछ ऐसा आए, AI फॉर वाइल्ड लाइफ कंजर्वेशन में आपका इंटरेस्ट बन जाए घुसने का, है ना, और क्लाइमेट चेंज मॉडलिंग में आप घुस सकते हैं. सो ऑल ऑफ दिस वेस्ट सॉर्टिंग, राइट? ऑलरेडी आप कितने स्कूल्स में बच्चे प्रोजेक्ट कर रहे हैं वेस्ट मैनेजमेंट के ऊपर, राइट, रिसाइकलिंग के ऊपर. तो ये सब इंफॉर्मेशन आप और कैसे अपने प्रोजेक्ट को एनहेंस कर सकते हैं, उसको किस तरीके से प्रेजेंट कर सकते हैं, ये सारी चीजें अब आपके पास अवेलेबल हैं. यू जस्ट हैव टू यूटिलाइज देम. क्वेश्चन
कोई भी क्वेश्चन होगा आप हमसे पूछ सकते हैं, अपने टीचर्स से पूछ सकते हैं, एंड वील बी देयर टू गाइड यू. एंड सो लाइक आई मेंशनड, इट इज टाइम फॉर जेनरेशन एआई व्हिच इज यू, एंड यू वी आर एक्सपेक्टिंग यू टू ब्रिंग इन द सस्टेनेबिलिटी यू नो चेंजेस दैट आर रिक्वायर्ड, और हम लोग आपका सपोर्ट करेंगे, एंड होपफुली यू नो इट विल बी अ लॉट ऑफ फन अलोंग द वे. तो गाइज दिस इज ऑल फ्रॉम माई एंड, बैक टू यू स्वाति. इफ यू गाइज हैव कोई भी आपके क्वेश्चन हो, कुछ भी डाउट्स हो, आप अभी भी पूछ सकते हैं और हमसे बाद में भी पूछ सकते हैं. तो बैक टू यू स्वाति. Thank you, Asim, for taking us through the entire generative AI section and, you know, letting our participants know ki kaun se job opportunities hain, kaise wo roadmap bhi aapne explain kiya unhe ki kaise wo apni skills ko enhance karke benefit kar sakte hain isme. So, जैसे असीम ने पहले भी बताया, हम इस सेशन की रिकॉर्डिंग शेयर करेंगे आपके टीचर कोऑर्डिनेटर के साथ, जो आपके साथ फर्दर शेयर करेंगे. गो थ्रू द रिकॉर्डिंग वंस अगेन ताकि आपको भी जानकारी आ जाए कि एग्जैक्टली करना क्या है, हमने कोर्सेज कैसे लेने हैं और कैसे आगे बढ़ना है हमें इस पर्टिकुलर सेक्शन में. लॉग इन करने के पहले हम दोबारा से एक बार आपको रिमाइंड करना चाहेंगे कि प्लीज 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 अपना ईमेल आईडी, दैट इज रजिस्टर्ड ईमेल आईडी, आपके जो टीचर कोऑर्डिनेटर हैं जिन्होंने इतना टाइम इन्वेस्ट किया है सारे ईमेल आईडीज को कलेक्ट करके हमारे साथ शेयर करने के लिए, उनसे प्लीज कंफर्म कीजिए और फिर लॉगिन करने की कोशिश कीजिए. उसके बिना अगर आप लॉगिन करोगे तो आप कोर्सेज को एक्सेस नहीं कर पाएंगे. सो दैट वॉज अ लिटल बिट फ्रॉम आर एंड. और जैसे उन्होंने पहले भी कहा, असीम ने कहा कि हमारे कुछ चैलेंजेस हैं, तो मंथली मिनी चैलेंज है, अभी नवम्बर मंथ का है, एंड ऑफ नवम्बर तक. नेक्स्ट मंथ दोबारा से कोई और नया मिनी चैलेंज आ जाएगा जिसमें आप डेफिनेटली पार्टिसिपेट करने की कोशिश कीजिएगा ताकि आप अपने स्किल्स को एनहेंस करके और मोर इन्फॉर्मेशन भी गेन कर सकते हैं. ऑलराइट, सो दैट वाज अ लिटिल बिट हमारी तरफ से. अगर आपके कोई अभी फिलहाल के लिए इमीडिएटली कोई क्वेश्चंस या डाउट्स हैं, आप बेशक पूछ सकते हैं, उसकी हम you know, आपको हेल्प कर देंगे क्वेरी आंसर करने में. अगर अभी आपके कोई क्वेश्चंस नहीं हैं, डाउट्स नहीं हैं, तो आप जब कोर्सेज कर रहे हैं या ये चैलेंजेस में पार्टिसिपेट कर रहे हैं, हमारा फ्यूचर टेक ओलंपियाड भी लॉन्च हो चुका है, अगर आप उसमें पार्टिसिपेट कर रहे हैं तभी आपके पास कोई डाउट्स या क्वेरीज आते हैं, तो प्लीज अपने जो टीचर कोऑर्डिनेटर हैं उनके पास वो क्वेरी ले आइए ताकि हम आपकी क्वेरी को रिस्पॉन्ड कर सकें, सही राइट आंसर भी आपको दे सकें. ऑलराइट, सो थैंक यू सो मच टू द एंटायर टीम ऑफ उमा मेमोरियल पब्लिक स्कूल. थैंक यू सर हमें हेल्प करने के लिए, इस सेशन को ऑर्गेनाइज करने के लिए. थैंक यू असीम फॉर बीइंग देयर विद अस, एंड हैव अ ग्रेट डे अहेड एवरीवन. Thank you, Swati. Thank you so much, everyone. Thank you. Thank you, sir. Thank you. Thank you.